एक पुरानी ट्रेन सालों से वही खड़ी थी, ना कोई आने वाला ना कोई जाने वाला। उसकी टूटी खिड़की में एक चिड़िया ने अपना छोटा सा घर बना लिया। हर दिन वो दाना लाने जाती और हर शाम उसी ट्रेन पर लौट आती। लेकिन एक दिन जब वो लौटी तो ट्रेन वहां नहीं थी। वो चुपचाप बैठ गई। शायद उसे भी यकीन नहीं हुआ कि उसका घर यूं अकेला रह जाएगा। फिर अचानक दूर से सीटी बजी। ट्रेन लौट आई, बिल्कुल उसी जगह जहां उसका घर था। हल्की मुस्कान वाली आवाज में चिड़िया मुस्कुराई और बोली, तुम भी कभी कहीं मत जाना। और हाँ, अगर ये कहानी दिल छू गई हो तो लाइक कर दो, सब्सक्राइब कर दो।